ये हमारी बस खड़ी हुई है चारों तरफ जो है कुछ हरियाली नहीं है। गुफा के अंदर गुफा है, ये कतर में एक मौजूद है। ये फुरकान का आर्मी है, आर्मी, ठीक है। हम जा रहे हैं इस लोकेशन पर, आपको दिखाते हैं लोकेशन। अब हम चल दिए हैं दहलर मसर में। और ये हमारे उमर भाई खड़े हैं, लोकेशन ले रहे हैं, इसके बारे में जानकारी। नहीं लाइव नहीं, यानी ये गुफा है। ये कितना बड़ा है? बस इतना बड़ा, बस इतना बड़ा, बस कितना बड़ा नीचे है। अस्तगफिरुल्लाह राजी। अभी हम नीचे आ गए हैं गुफा में। बस इतना बड़ा, बस है, बस। ഷാഫിയാ അവിടെ നിന്നിട്ട് വെള്ളം